झारखंड में अब मौसम पूरी तरह सक्रिय हो गया है। राजधानी समेत कई जिलों में अच्छी बारिश हुई है, जिससे लोगों को गर्मी से राहत मिली है। मौसम विभाग के अनुसार 25 जून तक राज्य के ज्यादातर इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। बारिश के साथ 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं, मेघ गर्जन और वज्रपात की भी चेतावनी जारी की गई है। रांची, पूर्वी और मध्य झारखंड के कई जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं राज्य के विभिन्न जिलों में 25 जून तक येलो अलर्ट भी लागू रहेगा। मौसम विभाग ने लोगों से अपील की है कि खराब मौसम के दौरान खुले मैदान और बिजली के खंभों से दूर रहे। फिलहाल बारिश से तापमान में गिरावट आई और लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली है।